ಅಸ್ಸಲಾಮುಅಲೈಕುಂ ವರಹಮತುಲ್ಲಾಹಿ ವಬರಕಾತು. ಎಲ್ಲರಿಗೂ ನಮಸ್ಕಾರ. पूरा हाथ शेक हो रहा है. ये पकड़ो ये. देखो ओके क्या होता है ये पकड़े तो शेक होता है. पकड़ो ऐसे. देखो ये जो रग का प्रॉब्लम है, यहाँ रख के पकड़ को होंगे. जो रग में प्रॉब्लम है शेक हो रहा है. इधर आओ बैठो जी. हाँ शेक है जी. पहले कैसे शेक होता था? हाथ बताओ तुम्हारा से कैसे शेक होता था? जी देखो अब छोड़ तू नहीं तेज है, पकड़ो ऐसे पकड़ो. आस्ते. देखो फिर से शुरू हो रहा. जो मैंने छोड़ा तो वो फिर शुरू होगा जी. फिर अगेन में पकड़ दूँ. देखो क्या शेप हो रहा, ज़्यादा हो रहा. देखो ठीक है. फिर से एक बार देखो यहाँ पे जो है ना, यहाँ रग प्रेस होने के बाद यहाँ ब्लड सर्कुलेट नहीं हो रहा है नस में. देखो अभी हो रहा है. देखो स्टॉप हो गया. फिर मैं छोड़ने से फिर होता हो 2 मिनट्स में. ठीक है तो ये नस में प्रॉब्लम है तो वो छोड़ने से फिर होता. फिर से होता देखो. फिर हो रहा देखो. फिर से शुरू हुआ 2 सेकेंड्स में. तो कब से हजरत है? पकड़ो हजरत ऐसे. नहीं एक साल डेढ़ साल ठीक है इंशाल्लाह ट्रीटमेंट करको देतो. अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह चाहे तो धीरे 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 करको सफा. अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू. Thank you.